मंथन न्यूज हमेशा आपके स्थानीय एडीभाई स्कूल मंदसौर में राज्य स्तरीय हिंदुस्तान गाइड मध्य प्रदेश द्वारा टोली नायक कैंपुरी का आयोजन किया गया। शिविर में जिला होमगार्ड के एचडीईआरएफ टीम के साथ सेफ्टी फायर कंसल्टेशन द्वारा आज बाढ़ आपदा भूकंप से बचने हेतु स्काउट गाइड के छात्रों को व्याख्यानमाला के माध्यम से जानकारी दी गई। समस्त संसाधनों के साथ डेमोन्स्ट्रेशन भी किया गया। साथ ही अग्निशमन के बारे में जानकारी दी गई। आग कितने प्रकार की होती है, कौन सी होती है और कौन सी ऑक्सीजन से आग बुझाई जा सकती है, स्काउट गाइड के सीनियर रोवर रेंजर के साथ डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाया गया, जिसमें पूरे व्याख्यानमाला में शिविर के स्काउट गाइड के छात्रों के साथ एडीफाई स्कूल के 60 छात्र छात्राओं ने भाग लिया। मंथन न्यूज ब्यूरो रिपोर्ट मंदसौर। येलो के बाहर कर लीजिए। अभी एक्सटिंग्विशर भी है, जिस भी हाथ का हम इस्तेमाल करते हैं, लेफ्ट या राइट करते हैं तो राइट में हमने इसको उठाएंगे और यहाँ से होज को पकड़ेंगे। होज जो है हमको यहाँ से पकड़ना है। यहाँ पकड़ेंगे तो प्रेशर के कारण ये घूम सकता है, मूव कर सकता है। यहाँ से पकड़ लीजिए इसको और इस लीवर का कैसे ऐसे चलाइए, गेट वहीं जानी चाहिए। चलाइए बस रुकिए, इधर आ जाइए, अब इधर से चलाइए, बस आप आ जाइए आगे से, थोड़ा हो आगे से चलाइए। आपको ये भी ध्यान रखना है, अगर ये एक्सटिंग्विशर हमको हेवी लग रहा है, हमसे उठाने में नहीं आ रहा है, तो कैसे कर